नमस्ते दोस्तों, लिज गोल्ड में आपका स्वागत करता हूं। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर मैं आज आपको खांसी की एक ऐसी बढ़िया दवा है जिससे मैं आपको परिचित कराऊंगा और ये होम्योपैथिक दवा है। और इस दवा का जिसने कंटेंट्स बना करके पेश किए हैं मैं उसकी तारीफ करता हूं, क्योंकि मैंने अभी कल परसों आपको जो वीडियो दिया था उसकी पुष्टि इससे हो जाएगी आपकी। इस दवा का नाम है कफगॉन। इसमें गोलियां भी आती है, बहुत सस्ती दवाई है, 30-40 ml की गोलियां आती है 150 रुपये की। और इसका लिक्विड भी आता है जिसकी खुराक दिन में 3 से 4 बार 5-5 बूंद या 10-10 बूंद, 5 से 10 बूंद। अब हम एक बात आपको बताते हैं, सबसे पहले इसके कंटेंट्स का और इस दवा का नाम जो है उसका पिक्चर आपको पेश करते हैं। कोई बात नहीं, देखो अब मैं बताता हूं आपको। ये दवा कोरोना जिनको हुआ था उसके बाद में जिन रोगियों की खांसी ठीक नहीं हुई थी उनकी खांसी ठीक इस दवा से हुई। तो इसका मतलब है ये कोई मामूली दवा नहीं और होम्योपैथिक दवा है। मेरे पास इसका गोलियां बनी हुई भी आती है और इसका वो टिंचर भी है, ऐसा नहीं है। ये देखिए आप, और इधर इसकी कीमत होगी जो भी है, और ये इसका डायरेक्शन। तो ये दवा हर तरह की खांसी में लाभ करती है। तो इसका पहले मैंने एक बार जिक्र किया था जिसमें गोलियों वाली दवा का जिक्र किया था। 2-2 गोली दिन के अंदर 3 या 4 बार लें। उसमें 4 कंटेंट थे जो 200 पोटेंसी तक ही थे। और ये जो लिक्विड के अंदर और बनी है कफगॉन, इसके अंदर खांसी के जो कंटेंट्स हैं मैं आपको बताता हूं। एक एरम ट्राइफैलम बोल करके दवा आती है जो जुकाम और खूब नाक रही सब अकड़ जाए कर जाए, इसमें बहुत अच्छा काम करती है। तो इसके अंदर एरम ट्राइफैलम की 1000 पावर, वनम, ब्राइनिया एल्बा वनम, ड्रोसेरा रोल्फिया 1000 वनम, इपिकाक्वाना वनम और स्क्विला वनम। यानी कि इसके अंदर 1, 2, 3, 4, 5 दवाइयाँ का मिश्रण इन्होंने बनाया है। अब इस मिश्रण में सोचने वाली बात यह है कि एरम को भी 1000 में लिया है, ब्राइनिया को भी 1000 में लिया है, ड्रोसेरा को भी 1000 में लिया है, इपिकाक को 1000 में लिया है और स्कुला को भी 1000 में लिया है। बहुत अच्छे कंटेंट्स हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। मेरा वीडियो देने का मतलब यही है कि इतने हाई पावर के अंदर जो फार्मेसी है दिन में 3 से 4 बार के लिए कहती है खांसी से जुकाम से निजात पाने के लिए,
तो जो कहते हैं कि हाइपोटेंसी ठीक नहीं, वो होगा ये होगा, कुछ भी नहीं होगा। ये बिल्कुल सही कॉम्बिनेशन है। जब ये पांचों मिल जाते हैं तो फिर कोई नुकसान नहीं करते। और इनको 1 में इसलिए लिया है इस फार्मेसी ने कि जल्द से जल्द, जैसे एलोपैथिक से रोगी ठीक होता है वैसे ठीक हो। इसको लंबा नहीं लेना चाहिए। खांसी ठीक हुई बंद कर दीजिए आप। ये बहुत अच्छी दवा है और 100% होम्योपैथिक फार्मेसी की दवा है। मैंने आपको पिक्चर भी दिखा दिया और भी दिखा दिया, ये सब कर दिया। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि मान लो आप इस दवा को अपने घर में बनाना चाहते हैं और अगर आपको हाई पोटेंसी का मन के अंदर किसी को, डॉक्टर को या कोई मेरे जो चाहने वाले हैं उनमें से किसी को भी जो होम्योपैथिक में दखल रखते हैं, अगर वो समझते हैं कि हाइपोटेंसी ठीक नहीं, तो यही कंटेंट्स रखें। एरिथ्रोपिलिनम आप 30 पावर में लें, ब्राइनिया एल्बा 30 में लें, ड्रोसेरा भी 30 में लें, इपिकाक भी 30 में लें, स्कूला भी 30 में लें, और इनको सबको मिला करके 5-5 बूंद दिन के अंदर 5 बार पिएंगे तो भी आपको फायदा होगा। 1000 की जगह अगर आप 30 पाउडर में लेंगे तो भी आपको फायदा होगा। लेकिन ये 30 पोटेंसी का कॉम्बिनेशन आपको 5-6 दिन लेना होगा। और ये जो 1000 का कॉम्बिनेशन इन्होंने बनाया है तो इसकी पहली खुराक से ही आपको आराम आएगा, मैं आपको वादा करता हूँ। और कोई नुकसान नहीं होगा। नुकसान तो आपको होगा तो कोई दूसरी कोई अनसन चीज खाने से, जैसे मान लीजिए किसी को खरबूजा माफिक नहीं आता, खरबूजा खाने से किसी को उल्टी होती है, तो उसने इधर तो खरबूजा खाया और 10 मिनट बाद ही कोई होम्योपैथिक की उसकी कोई रोग की दवा उसने खाई और उसको वोमिटिंग हो गई। तो उसने डॉक्टर को कहा कि तुमने मेरे को क्या दे दिया। डॉक्टर माथा पकड़ के बैठ गया, साहब कहाँ फंस गए, इसको इतनी सेफ दवाई दी थी, उससे तो उल्टियाँ आनी नहीं चाहिए, इसको कैसे होगी। अब वो तो कहने लग गया कि ये आपकी दवाई से हुआ है। फिर डॉक्टर बहुत समझदार था, उसने कहा कि देखो बैठो, तुम गुस्से में आने से काम नहीं चलेगा, मुझे मालूम है तुम्हें तकलीफ हुई है। तुम ये बताओ कि मेरे पास यहाँ आने से पहले 1 घंटा 1.5 घंटा पहले या आधी घंटा पहले तुमने क्या खाया और क्या पिया, क्या खाया और क्या पिया। तो मैं तो सुबह चाय पी थी, उसके बाद तो भूख लगी, तो हमारे पास कहाँ नाश्ता है गरीब आदमी के पास। तो एक खरबूजा लिया, मीठा बहुत था, वो पूरा का पूरा खा लिया। कि इसके पहले भी कभी खाया था क्या, कि इसके पहले याद नहीं आता, आज वो ही दिखा जो वो खा लिया। का अब भी खा सकते हो, कहाँ 2-4 पीस खा लेंगे ऐसे काट करके अगर आप कहेंगे तो। डॉक्टर ने कंपाउंडर को कहा जाके खरबूजा लेके आओ। खरबूजा मंगाया गया और उसके 4 लीरी, ज़्यादा से ज़्यादा यूँ मान के चलो कि 300 ग्राम या 350 ग्राम का खाओ इसको मेरे सामने। कि इससे क्या होगा, खाओ तो सही, इससे क्या होगा। कि तो बहुत मीठा स्वादिष्ट है, इसमें क्या हो गया तो खाने में, मैं तो पूरा ही खा जाऊंगा। पूरा नहीं खाना, ये 3 ही खाओ। तो बड़े शौक से खाया कि डॉक्टर ठीक है जो खरबूजे खिलाने वाला। का अब क्या करूँगा, कोई बीड़ी पीते हो गया क्या, यहाँ शर्म के मारी नहीं निकाल रहा, बाकी मेरा आदत है कि पी लो कोई बात नहीं, बाकी उठ के कहीं नहीं जाओगे, यहीं रहोगे थोड़ी देर।
साहब मेरे को किस अपराध के अंदर आपने यहाँ बिठा रखा है। अब डॉक्टर ये सोचे कि इसको कम से कम आधी घंटा या 20 मिनट का टाइम तक अपन रोकें। तो कभी चाय मंगा दी, इच्छा हुई तो नहीं मंगाई, बीड़ी पी और पी, बैठा बैठा इतने में ही उसको कोई 15 या 20 मिनट हुई होगी, वॉमिटिंग हुई और पूरा का पूरा खरबूजा बाहर आ गया। तो डॉक्टर ने उसको समझाया कि देखो तुम्हें खरबूजे से एलर्जी है, अब आइंदा कभी खरबूजा नहीं खाना और तुम्हारी इच्छा हो जो खाना, और खरबूजा खाओ तो कम से कम मेरे पास नहीं आना मेरा बीपी बढ़ाने के लिए, कि तुमने वो जो खरबूजा खाया उससे गैस बन गई और वापस से रिवर्स होके उल्टी हो गई, ज़्यादा खा लिया, और उसके बाद मैंने दवाई दी तो तुम्हारा बहम उस पे गया, और अब फिर खरबूजा खिलाया तो 15 मिनट बाद ही देख लो तुम्हारा खरबूजा बाहर आ गया। तो उसने कान पकड़ लिए कि डॉक्टर साहब बात आपकी बिल्कुल सही है, कि तुम्हारी जब इच्छा हो उल्टी करने की तो खरबूजा खा लो जब इच्छा हो। तो कई लोगों को अमरूद माफिक नहीं आता, कई लोगों को खरबूज माफिक नहीं आता, किन्हीं को क्या, कई ऐसे भी पेशेंट हैं जिनको दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें भी एलर्जी करती है। तो आदमी एक बात बताओ क्या खाएगा? बड़ी दुखद उनकी लाइफ है। एलर्जी को आप ऐसे मामूली न लें। मेरा जो एलर्जी का इसमें जो नुस्खा दिया हुआ है वो एक महात्मा का प्रसाद है, उसको 11 या 15 या 21 दिन लेकर के आपको जो भी एलर्जी है, आपको मान लो कुछ भी नहीं है, दूध से ही एलर्जी है, तो उस नुस्खे को लेके और उसके बाद आप दूध से बनी हुई चीज अथवा दूध ट्राई करें। भगवान चाहेगा तो फिर आपको माफिक आ जाएगा, क्योंकि शरीर में जो दोष होता है उस दोष का निवारण करना ही एलर्जी का उपचार करना होता है। ये नहीं कि एलर्जी है खुद ले आ गई, कहाँ है एविल गोली खा लो, वो फला खा लो, ये इलाज नहीं है, ये टेम्परेरी बात है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के मैं यही करना चाहता हूँ, मेरे वीडियो का सारांश यही है कि कोई भी होम्योपैथिक डॉक्टर जो सुलझा हुआ है वो 4 दवाइयों से 14 दवाइयों तक 1000 पावर में मिक्स कर सकता है। थैंक्स।